मालिक मालिक, आप टोचन किंग भैया को ट्रॉली निकालने के लिए ले गए, लेकिन मुझे क्यों नहीं ले गए? वो तो मैं इसलिए नहीं ले गया क्योंकि तुम ठुस्सू हो। मेरे को जानता नहीं है ये। साले तेरी इतनी औकात हो गई, तू मेरे भाई की बेइज्जती करेगा? नहीं नहीं, टोचन आर्मी के मेंबर के ट्रैक्टर की बेइज्जती। ये तो गए, इनका राम नाम सत्य है। तो स्वराज चलिए। चलो भैया। अरे शेरो, तुम लोग घर पर रहो, मैं जा रहा हूँ। सालों की टायरों से चटनी मार दूंगा। अरे बुलडोजर भैया, आप कहाँ जा रहे हैं? उसके लायक मैं हूँ, मैं पेल के आऊंगा उसको।